हेलो दोस्तों, आज अपन बात करेंगे फोराकोट 200 mg रोटोकेप के बारे में, जिसके अंदर 30 कैप्सूल आता है। इसके अंदर फॉर्मेट्रोल और बुडेनोसाइड होता है। इसकी 30 कैप्सूल की पैकिंग आती है। मार्केट प्राइस की बात करें तो 192 रुपीज़ इसका प्राइस रहता है। ये अस्थमा के लिए आता है। अगर किसी को अस्थमे की प्रॉब्लम है या सांस लेने में दिक्कत हो रही है, खांसी हो रही है, तभी आपको दिया जाता है। डॉक्टर के दिशा अनुसार लिया जाता है। आप मार्केट से ट्राई करके ले सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, बहुत ही बढ़िया चीज़ है।